अगर बच्चे की सीने से अंदर अंदर खड़खड़ाहट की आवाज़ आ रही है तो ये वीडियो पूरा देखिए। ये ज़्यादातर बलगम, सर्दी या चेस्ट कंजेक्शंस की वजह से होती है। इसे मुलेठी बोलते हैं। ये बच्चों की सर्दी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। सबसे पहले 1 कप पानी ले लीजिए, उसके बाद एक मुलेठी का टुकड़ा और 5-6 तुलसी पत्ता डाल दीजिए। उसके बाद इसको अच्छे से बॉईल होने दीजिए। जब तक इसका पानी 1/4 नहीं हो जाता तब तक इसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए। जब देखिएगा ये बॉईल होके पानी कम हो गया है, इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये तैयार हो गया है मुलेठी का सिरप। ये सिरप आप अपने बच्चे को गुनगुना पिलाइए, 1 चम्मच करके दिन में 2 बार। इससे आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाए।